कभी कभी छोड़ देना ही सबसे बड़ी सुकून की बात होती है। हर रिश्ता उम्र भर साथ दे ये ज़रूरी नहीं होता। हमें लगता है कि अगर हम और ज़्यादा कोशिश करेंगे तो सब ठीक हो जाएगा, पर हर बार कोशिश करना रिश्ता बचाना नहीं होता। कुछ लोग आते हैं, कुछ सिखाते हैं और खामोशी से चले जाते हैं, क्योंकि कुछ लोग साथ रहने के लिए नहीं, बस ज़िंदगी समझाने के लिए आते हैं।